नमस्कार, मैं हूं रेशम और आप देख रहे हैं डीएनपी इंडिया। बिग ब्रेकिंग न्यूज। जहां एक तरफ पूरे भारत में 18 साल से ऊपर के लोगों के लिए वैक्सीन रजिस्ट्रेशन शुरू हो गई है, वहीं मुंबई में ये वैक्सीनेशन की प्रोसेस मई 1 यानी सैटरडे से नहीं स्टार्ट होगी। और वो क्यों? क्योंकि कोविड जैब्स की मुंबई में बहुत ज़्यादा कमी आ रही है, अकॉर्डिंग टू अ ट्वीट बाय अश्विनी, हु इज़ द एडिशनल म्यूनिसिपल कमिश्नर इन मुंबई सिविक बॉडी बीएमसी। जहां उन्होंने लोगों को पेशेंटली वेट करने को तो बोला ही है, तब तक जब तक वैक्सीन के एडुकेट स्टॉक ना हो। एंड लोगों को ये भी दिलासा दिलाया है कि उन्हें लंबी लाइनों में वैक्सीन लगवाने के लिए नहीं खड़ा होना पड़ेगा। क्या ये सडन अनाउंसमेंट इज अ लिटिल शॉकर फॉर यू? डू गिव योर इनसाइट्स एंड कीप वॉचिंग डीएनपी इंडिया।